हाँ जी, क्या नाम है आपका? अलका गुलाटी। अलका गुलाटी जी, कहाँ से आए हैं आप? BK2 से। BK2 से। BK2 शालीमार बाग। अच्छा, शालीमार बाग से। हाँ जी। अच्छा, क्या समस्या थी आपको? मेरे को थायराइड बहुत ज़्यादा फैल गया था अच्छा। और अस्थमेटिक प्रॉब्लम थी। हम्म। पैरों में स्वेलिंग आ गई थी। हम्म। तो वो टेस्ट कराए थे बॉडी के, तब पता चला कि थायराइड बहुत बढ़ गया है। हम्म। तो वो डॉक्टर के पास गई, होम्योपैथिक डॉक्टर के पास भी गई थी। हम्म। फिर मेरी फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि BK1 में हम्म। ये एक्यूपेंचर एक्यूप्रेशर होता है। हम्म। तो मैं आ गई। अच्छा। तो वो 5-6 दिनों में मेरा इतना ठीक हो गया कि आज मैं बिल्कुल अपने आप को फिट महसूस करती हूँ कि मैं फिट। ठीक हूँ। हाँ, जिस टाइम आए थे उस टाइम सांस लेने उस समय में? तो बहुत दिक्कत थी मुझे, सांस लेने में खांसी बहुत हो रही थी और मतलब बस बर्दाश्त नहीं हो रहा था कुछ भी ऐसा। अच्छा, बहुत मतलब सांस भी नहीं ले पा रहे सांस थे। भी नहीं अब ले ठीक पा है रही सब थी। कुछ? अब सब कुछ ठीक है, मैं दवाई भी मैंने छोड़ दी है हम्म। और बस इन्हीं के पास आती हूँ और मेरे को बहुत बहुत हम्म। अच्छा कर दिया इन्होंने 5-6 दिनों के अंदर ही। 5-6 दिनों के अंदर ही ठीक कर दिया? हाँ जी। अच्छा, इन्होंने कोई दवाई या कोई गोली दी थी आपको? नहीं, बस एक खांसी की दवाई दी थी थोड़ी सी, वो लेने के लिए। अच्छा। तो थोड़ा सा आराम आ जाए। तो अच्छा। बस और कुछ नहीं। और बाकी खाली निडल और मैग्नेट लगा के ही हाँ काम जी, हो गया? हाँ जी। अच्छा, तो आप लोगों को सजेस्ट करना चाहेंगे उन्हें यहाँ आना चाहिए? बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। मैं तो अभी भी बोल देती हूँ किसी को, हाँ। क्योंकि मेरे को इतना फर्क पड़ रहा है। सब देख के भी हैरान है। हाँ। मेरी फ्रेंड्स में योगा में जाती हूँ, हाँ। योगा करती थी, 5-6 महीने से योगा नहीं किया था तो इसलिए थायराइड वगैरह हो गया एकदम से। और आज फ्रेंड्स ने देखा तो वो बोल रही थी कि चेहरे पे भी फर्क आ गया। तो उनको भी सजेस्ट कर रही थी कुछ हो तो वहीं जाओ। अच्छा, चलिए। और कितनी रेटिंग देंगे 5 में से? 5 ही दूंगी। अच्छा, चलिए ठीक है।